नमस्कार भैया। आज हम इस वीडियो में केचुडा के 60 मॉडल लेके आए हैं। और भैया देख सकत अपन कि हम इको स्विच ऑन करने की कोशिश कर रहे हैं, तो जो स्विच ऑन नहीं हो रहा है। और भैया देख सकत हो कि बैटरी भैया बड़ी बैटरी है, काफ़ी गहरी बैटरी है, भारी बैटरी है। देख सकत अपन मॉडल केचुडा मॉडल के 60। तो भैया जो स्विच ऑन नहीं हो रहा, तो मीटर से नाप के देखा थे भैया कि शॉर्ट तो नहीं है। और बने रहो वीडियो में भैया। हमारा नाम है रामचरण और आप देखा तो आपको अपना यूट्यूब चैनल देहाती रिपेयरिंग। तो भैया रो वीडियो पूरा देख लियो और वीडियो को लाइक करियो, चैनल को सब्सक्राइब करके भैया बेल आइकन को जरूर दबाइयो। तो भैया मीटर को हम 20 वोल्ट पे सेट करके और बैटरी को वोल्टेज भी चेक करा के दिखा दे रहे हैं। वैसे फ़ोन तो शॉर्ट नहीं है। तो भैया जो बैटरी का वोल्टेज होता है वो सही नहीं आ रहा हो। हमें लगा तो भैया जी कनेक्टर लूज हैं या फिर कनेक्टर की दिक्कत है। तो जोन बैटरी में भैया जी फंसवे वाले कनेक्टर होते हैं जी बहुत ही जल्दी ख़राब होते हैं, इन्हीं की ज़्यादा दिक्कत आती है भैया जी, टूट जाते हैं जल्दी। देखो जो कनेक्टर भैया थोड़ी ख़राब दिख रहे हैं। तो ई बैटरी को हम खोल के देखते हैं कि ई में क्या दिक्कत हुई है। तो बने रहो वीडियो में भैया। काफ़ी बड़ी बैटरी है भैया। ओ भैया सेल, हाँ बड़ी बैटरी निकली भैया इसमें। तो भैया डबल सेल है इसमें। तो भैया काफ़ी ताकतवर बैटरी है। और भैया देखो जी कनेक्टर जो हैं, एक कनेक्टर तो भैया इसको सही है, बाकी के दो कनेक्टर हमें लग रहे हैं लूज हैं। तो प्लस वाला कनेक्टर भैया सही है और ये दो कनेक्टर भैया ख़राब लग रहे हैं हमें। देखो तो ई बैटरी की भैया जो प्लेट होते है जाबारी, अगर जब भैया हमारे पास नई डली हुई जे देखत हैं तो नई चेंज कर दें, नहीं तो भैया जी कनेक्टर है जो ये कनेक्टर भी हम चेंज कर दें। तो बने रहो वीडियो में, हम दूसरी प्लेट दिखाते हैं। देखो भैया जा है अपनी प्लेट दूसरी। तो दो ही कनेक्टर अपन पहुँचाने हैं, दो ही कनेक्टर भैया ई में लगे हैं। तो दो ही कनेक्टर हम ई में से खींच के और ई में चेंज करके आपको दिखा रहे हैं। बने रहो वीडियो में। वीडियो को भैया लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को ऑल पे सिलेक्ट कर लो। तो ये जोन अपने कनेक्टर हैं जे हम ई बैटरी वाले खींच ले रहे हैं और वे जोन भैया हमने खींच के दूसरी प्लेट में से रख दे हैं, वे हम डाल के आपको दिखा रहे हैं। तो बने रहो वीडियो में। तो भैया देख सकते अपन कि हमने कनेक्टर दो ही डाल दे हैं। देखो तो भैया बैटरी की जो बॉडी होती है प्लास्टिक वाली, उसमें हम ये दो सेल रखें दे रहे हैं बैटरी को।
अंदर करेंदे रहें कबर के। काफ़ी सेफ्टी दी भैया ये बैटरी की। लो भैया अपनी बैटरी कंप्लीट हो गई। अब मोबाइल में डाल के और देखते हैं ऑन करके ये मोबाइल को। तो भैया अपना मोबाइल ऑन होगा है। तो भैया बैटरी कम है, मैं सिट डाउन ले रहा हूँ तो इसको चार्जिंग पे लगा के और दिखा रहा भैया। तो भैया चार्जिंग भी होने लगू है। तो भैया कैसा लगू वीडियो को लाइक करियो, सब्सक्राइब करियो चैनल को। और भैया फिर मिलते हैं दूसरे मोबाइल के संग दूसरी समस्या लेके। जब तक भैया राम राम।